सो हाय गाइस, वेलकम बैक टू माई अनदर वीडियो। और आज संडे है और अभी शायद 6:23 हो रहे हैं। और बस हम संडे है तो आपको पता ही होगा कि ये तो रिचुअल है, बाहर निकलना है, संडे राइड पे जाना है। तो बस आज यही है, हम संडे राइड पे जा रहे हैं और मिस्टर वासु हमारा बहुत देर से वेट कर रहे हैं और मैं एज यूजुअल हमेशा की तरह लेट हूँ। तो चलो पहले तो वहाँ पे मिलते हैं उनसे। अरे बाबा, ठंड हो गई है, मेरे को लग रहा था चल जाएगा मेरा काम। मैं बस एक स्वेटर और क्या बोलते हैं अपना बस राइडिंग जैकेट पहन के आया हूँ और हमारे मिस्टर वासु जी है खड़े। हेलो सर, क्या हाल है? बढ़िया, मस्त एकदम। चले चलो यार, पहले तो पेट्रोल डलवाना है यार। मेरा इतना नहीं जाएगा, ब्लिंक कर रही है। नहीं तो यहीं से डलवा लूंगा ना, पैर क्यों लगवाना? क्या कह रहे हो? किक चाहिए? किक चाहिए? क्या कह रहे हो? राइड में किक चाहिए? सही है। हाँ यार, सही बोल रहे यार। तुम्हारा फोन आने का आधा घंटा पहले तो है। अच्छा, भाई ऐसे कैसे उठ सकता है कोई? मतलब आधे घंटे पहले सो गए फिर उसके बाद उठ भी गए। सबसे पहले पेट्रोल डलवाते, रिस्क नहीं लेने का। $510। मेरे को बोल रहे थे कि पेट्रोल नहीं डलवाते, आगे डलवा लेते, और खुद भी वहीं पे लग गए। ये है लाइफ में, अलग चिल कर रहे हैं भाई। डाल दे भाई, कहाँ लेके जाएगा हमसे बचा के। 24/7 क्या चीज? हाँ, जहाँ पे लास्ट टाइम। पर सुनो, उससे पहले चाय पियेंगे यार। 24/7 पे चाय नहीं मिलती यार, उस पे चाय उस पे पियेंगे जहाँ पे लास्ट टाइम पिए थे अपन। ठीक है? विजिबिलिटी देख रहे हो? बिल्कुल जीरो है भाई, मतलब यहाँ पर तो नहीं दिख रही। ओहो, ओह नो। ये मैंने कहा भाई आज नहीं हो पाएगा, पहन लेने का। अरे यार, ये पता नहीं मेरा किसी ने छेड़ दिया, हाथ में सेटिंग में दिक्कत हो रही है। अच्छा, अभी है ना, आप लोगों को शायद ज़्यादा अच्छी क्लियर वॉइस नहीं आ रही होगी। आई नो दैट, क्योंकि है ना वही सेम प्रॉब्लम लाइक ऑलवेज कि मेरा वाइज़र चेंज नहीं करा मैंने तो इसलिए मैं वाइज़र ओपन करके चला रहा हूँ, तो थोड़ा सा नॉइस भी आ सकती है मेरी वॉइस के साथ साथ नॉइस भी। अरे वाह, राइम भी करने लग गया हूँ मैं तो। ओह नो,
गड्ढे में गई है। अभी फिलहाल प्योर साउंड सुना तुम लोगों ने ना, मस्त मजा। इस बार मैंने नया एंगल सेट करने की सोची है, इस बार भी बताना कैसा है। हर बार है ना, हर वीडियो में मेरे को यही कमेंट करके बताना, अरे भैया इस बार बेटर है, अरे इस बार बेटर है। यही चलता रहेगा तो मैं आगे कुछ तरक्की कर पाऊँगा। पैसा ही पैसा होगा, पैसा ही पैसा, पैसा ही पैसा होगा। एंगल अच्छा होगा तो मैं कमाऊँगा। पहले तो आप देखोगे वीडियो, पहले आप वीडियोस देखो, फिर मैं कमाऊँगा, और फिर बस मैं कमाऊँगा। तो उससे मेरा क्या फायदा? One hour later. तो अभी अपन आ तो चुके हैं 24/7, पर स्टिल वेटिंग। हमारे जो ग्रुप के जो हमारे दोस्त हैं ना, वो इतने महान है ना, इतने महान कि क्या बताएं। मेरे को सुबह मतलब रात को मेरे को बोला कि है ना इतने बजे हम लोग पक्का आ जाएंगे और तुम लोग भी आ जाना। बोला हाँ ठीक है। और मेरे को मेरा डाइसी लग रहा था कि मैं पता नहीं पहुंच पाऊंगा या नहीं पहुंच पाऊंगा, और मैंने बोला कि ठीक है अगर मैं पहुंच गया तो चल लूँगा तुम लोगों के साथ, अदरवाइज़ तो मेरा तो कैंसिल ही समझना। बट हमारे लोग हम पहले पहुंच चुके हैं और ये लोग अभी तक नहीं आए। अब जब ये आएंगे तो हम यहाँ से चलेंगे। अभी हम फिलहाल यहाँ पे खड़े हैं। 6 months later. और ये है हमारा छोटा सा लाइनअप। जीटी कॉन्टिनेंटल जो भी है। और यही है हमारे मिस्टर प्रतीक जो सबको लेट करा रहे हैं। पता नहीं आप लोगों को आवाज़ आ रही होगी नहीं आ रही होगी। चलो भाई लेट्स गो। तो अभी अपन जाने के लिए बिल्कुल एकदम रेडी। हमारा लेट वाला ग्रुप हमेशा की तरह लेट और आ गया है। तो चलो चलते हैं, लेट्स गो। तो अभी अपने साथ क्या हुआ ना, अपनी हो गई थी बैटरी ड्रेन पूरी, सर्दी वैसे ही है तो इस वजह से इन सब लोगों को भी परेशानी मेरी वजह से रुकना पड़ा। तो चलो अभी अपन चलते हैं और अपना ब्लॉग कंटिन्यू करते हैं। लेट्स अभी हम जा रहे हैं JFR पार्क। जितने भी राइडर्स हैं उन लोगों को पहले ही ऑलरेडी पता होगा, वैसे कुछ ज़्यादा लेट करा दिया हमने। मतलब मैंने नहीं हुआ लेट ही नहीं, ये इनकी वजह से ही है। अपन आ गए बस में। इधर ले चलते हैं। ओके तो अभी हम आ चुके हैं थ्रोटल शटल। लेट्स गो।
यार डराओ मत। वही साइन करो पहले अपने। चलो एंट्री नहीं करोगे? आपको बैक साइड पे लेके चलते हैं थ्रोटल शोटल के। सी ये मत देखो, बहुत गंदा हो रखा है। ये लेट वाला बंदा नहीं। तो अभी हम लोगों ने ऑर्डर करा है, मतलब हमने नहीं, इसी की चल रही है बस। ध्यान से देखिए इस लड़की को, कीमत चोरी कर लूं मैं? कीमत चोरी करते हुए। वो किस में से गायब कर रहा था वो बता दो, मैं वो नहीं लूंगा बस। उसमें कीमत की क्वालिटी। और इसकी अलग ट्रिप और इसकी भी अलग ट्रिप। मिला उसमें खुश रहना चाहिए। कुछ टूसते फिर आगे का वार्तालाप करते हैं। हो गया अपना लंच तो मस्त, नहीं ब्रेकफास्ट हो गया भाई। और ये इसने जो इतना सारा चिकन छोड़ा है ना, बहुत गलत किया वो, बहुत गलत किया जिसने भी किया। आए आ तू। तो चलो अभी चलते हैं घर की ओर, निकलते हैं और आगे का रास्ता भी आपको दिखाते हैं। लेट्स गो। नाउ इट्स टाइम टू गो। और निकलते हैं अभी और आपको आधी बातें रास्ते के अंदर दिखाएंगे। कुछ ज़्यादा हैंडशेक नहीं हो रहा। चले जब एक साथ रह मारते हैं ना, एक का ट्रेवल एक का बेस, सब बंदों की बाइक भी आता है। यही तो हम लोगों का फन है। हाँ हाँ भाई, कुछ नहीं दिख रहा, कुछ नहीं दिख रहा। और ये हम आ गए मिनी पहाड़ों में, वो फुल पावर में लीन करते हुए।
ऐसे रोड पर ही तो मजा आता है। चलो अब हम निकलते हैं। गाड़ी ना उतनी देर से खड़ी थी, पता है यहाँ पे कौन सी? कोई नहीं, अभी हम उसको चेस करते हैं। घंटा भी रुकता देखने के। हाँ तेरे लिए रुका है भाई वो। अब तू जाएगी ना उसको बेबी बेबी, और ऐसे नहीं और ऐसे और सुन सुन, अपनी चुटिया ने ऐसे एक बार हाथ से भी मार दियो, फिर तो फ्लैट है, बोलेगा तुम गाड़ी छोड़। बाय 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 बाय। तो ना ब्रेक फ्री हो जाता है। मेरे को समझ नहीं आ रहा ऐसा क्यों हो रहा है, पर मतलब ये काफ़ी रिस्की है ऐसे गाड़ी चलाना, कहीं पे निकलना। मतलब अगर ये कहीं पे रास्ते में और ऐसे हो जाए और सडनली मेरे को ब्रेक मारने पड़ जाए और ये फ्री हो, तो बस हो गया काम, ख़त्म खत्म। बाय बाय, टाटा, गुड बाय, गया। इस चीज़ का थोड़ा देना सोचना पड़ेगा, क्या कर सकते हैं। तो कुछ आना पड़ेगा एक बार तो सर्विस सेंटर, तभी कुछ पता चलेगा कि क्या सीन है। मतलब इस टाइम पे मैंने है ना पूरा का पूरा, मतलब जो ब्रेक पैडल है ना पूरा दबा चुका हूँ, बट वो कोई रिस्पॉन्स नहीं कर रहा है। ऐसा लग रहा है पूरा का पूरा डिस्क ब्रेक पे गाड़ी चला रहा हूँ मैं, और रियलिटी यही है, डिस्क ब्रेक पे ही गाड़ी चला रहा हूँ। जब ब्रेक ना हो तो ज़्यादा तगड़े कर्व नहीं लेने चाहिए, और फिर थोड़ी देर बाद ये होता है कि ये वापस आ जाते हैं। जैसे अब हाँ, अब लगने लग गए ब्रेक। मतलब समझ नहीं आ रहा मेरे को ये इसका क्या प्रॉब्लम है क्या नहीं है। मतलब रॉयल एनफील्ड, अगर कुछ हो सकता है तो करो भाई, इसका मतलब क्यों हो रहा है, ऐसा क्या है।